आप यहाँ जो चीज़ देख रहे हैं वह ये छोटा सफ़ेद टर्मिनल है जो ट्रैफिक सिग्नल जितना बड़ा है। यह इंटरनेट को लेज़र के ज़रिए भेज रहा है, जो सुनने में साई-फाई जैसा लगता है, लेकिन असल में यही हो रहा है। ये एक तरफ फाइबर नेटवर्क से जुड़ता है और फिर करीब 20 किलोमीटर दूर तक इंटरनेट को एक लाइट बीम के ज़रिए भेज सकता है, जिसका आकार एक चॉपस्टिक जितना है। यह इंटरनेट को 20 गीगाबिट प्रति सेकंड की स्पीड से भेज सकता है। यह औसत अमेरिकी घर में मिलने वाली इंटरनेट स्पीड से लगभग 70 गुना तेज़ है। इससे लागत भी काफ़ी कम हो सकती है। आप क्या सोचते हैं? क्या लाइट आधारित इंटरनेट भविष्य है? हमें कमेंट्स में बताएं। अगर आप लेज़र इंटरनेट के बारे में और जानना चाहते हैं तो मेरी चैनल को फॉलो करना ना भूलें।